सो हाय गाइस, व्हाट्सअप, कैसे हो आप लोग। आई होप सो आप लोग बहुत ही सही रहोगे। और आज आ गए हम लोग फिर से एक हटके वाली वीडियो के साथ में। जैसे कि आप लोग ने थंबनेल में देखा, BS4 और BS6 का साउंड कंपैरिजन करेंगे आज। तो ये वीडियो है ना 4 पार्ट में स्प्लिट करेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल। ठीक है, फर्स्ट रहेगा अपना स्टैंड बाय में गाड़ी आइडल में कैसे आवाज़ करती है वो देखेंगे। ठीक है, वो कंपेयर करेंगे। सेकेंड आता है अपना आइडल में फुल रेव करके देखेंगे दोनों में क्या डिफरेंस आता है। थर्डली अपन करेंगे जब गाड़ी राइड करते हैं तब गाड़ी आवाज़ कैसे करती है। और फोर्थ रहेगा फ्लाई बाय, जो कि फ्लाई बाय गाड़ी जब बाजू से जाती है तो कैसा आवाज़ करती है। ठीक है, तो ये वीडियो बहुत ही इन डिटेल में होने वाला है साउंड कंपैरिजन के रिगार्डिंग। तो एक रिक्वेस्ट है, सिर्फ आप पूरा वीडियो देखना। और जिन जिन ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करके ले लो। अगर आप नए रहोगे ये यूट्यूब चैनल पे मेरे, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। आगे ऐसी कंटेंट आते रहेंगे। और अगर आपको ये आज का वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट डाउन करो। ऐसे ही अगर आपको BS6 के कंटेंट चाहिए रहेंगे तो आगे भी आएंगे, बस सिर्फ एक आपका कमेंट ज़रूरी है। सो ये मेरी BS4 है, ठीक है, और ये BS6 है, ठीक है। एंड ये रहा इसका कैथलेटिक कन्वर्टर। सो फटाफट से कंपेयर चालू करते हैं दोनों एग्जॉस्ट का, किसका लाउड है, किसका ड्यूक जैसा कंपेयर होता है। सो फटाफट से शुरू करते हैं।